अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी बड़ी कामयाबी ये है कि मैंने ये जो मकीता की मशीन ली थी, इसका सब चीज़ें सर्किट वगैरह तो ठीक था, लेकिन बिलाखिर जो चीज़ कभी ख़राब नहीं निकली वो ख़राब निकल आई, यानी कि ये मोटर। तो मैंने इसको खोला, इसकी वाइंडिंग निकाली तो वाइंडिंग सारी जली हुई थी। उसकी मैंने तस्वीरें नहीं ली। तो फिर मैंने ये सेम गेज की वायर ली। 20 ग्राम वायर निकली थी तो मैंने 40 ग्राम ले आई, ख़रीद ली, और वो मैंने बिल्कुल उसी अंदाज़ से इसके ऊपर वाइंड कर दी। थोड़ी बहुत इंटरनेट से हेल्प ली कि किस तरह इसको चढ़ाना है। हाँ, एक काम जो अभी न्यू किया है वो ये कि मैंने इस पर सोल्डरिंग की है, तो प्रॉबेबली हाई टेम्परेचर के ऊपर ये मेल्ट हो जाए, ऐसा कुछ हो, इसका अभी मुझे अंदाज़ा नहीं है, लेकिन बाद में हो जाएगा। तो ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ये रेनोवेशन की है इस मोटर में, और अल्हम्दुलिल्लाह चली। थैंक यू।